मैं जब सुबह किचन में आई तो माँ सूखे नारियलों को गर्म पानी में डालने लगी। अरे माँ, कोई पानी में नारियल डालता है क्या? अरे भला ये क्या बात हुई? तो माँ ने कहा, देखते जाओ मैं क्या करने वाली। जो मेरे नानी ने मुझे ये रेसिपी बताई थी वही रेसिपी मैं आज बना रही हूँ, जो बहुत पुराने ज़माने में बनाते हैं। तो माँ ने किया, इन गर्म पानी में से नारियलों को निकालने लगी, फिर इन सबको अच्छे से धोने लगी। मैंने पूछा, अरे माँ ये क्या बात हुई? पहले उबाला फिर ठंडे पानी में धोने लगी, आखिर तुम करना क्या चाहती हो, कुछ तो बताओ। तो फिर उन्होंने क्या किया, इन सब के छिलकों को निकालने लग गई और इसके छोटे-छोटे पीसेस करने लगी। जब तक इसके छोटे पीसेस करते रहेगी, आप दुनिया के किस कोने से बढ़ के हमारा प्यारा सा वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट करके बताइए ताकि हम